आज सुबह सुबह चले गए थे दुकान पे। तो दुकान पे जाके पता चला हम लोग को एक साइड पे जाना है, जाके एक गेट को थोड़ा लंबा बनाना है। तो चले गए थे, जाने के बाद 2 घंटा हमको लगा, उसके लिए हमको 1200 रुपये मिला। तो उसके बाद ये वाला गेट बना के हम आ गए थे दुकान पे। और दुकान पे आते ही हम चले गए थे कहीं और मेज़रमेंट लाने के लिए। और जाते जाते हमको एक घर नज़र आया, बहुत सुंदर बना है, जिसने भी बनाया बहुत सुंदर था। मेज़रमेंट ला के बस 2 ही मिनट हुए थे, हम दुकान पे आए और आके देखा बारिश हो रहा है। और उसके बाद क्या, बिजली गुल, और हम चले जाते हैं अपने घर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।